ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਤਕਰੀਬਨ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਆਂਦੇ ਹੀ ਮੌਸਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਣਿਆ, ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਧੁੱਪ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਗਰਮੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੋ ਚਾਰ ਕਣੀਆਂ ਡਿੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਹੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਊਗੀ ਬਾਰਿਸ਼। हल्की हल्की रिमझिम शुरू हो गई है। बच्चे अंबियां चुन के आ रहे हैं। ये अंबियां किधर लिया जे? केड़ा अंब है? सच्ची दसो चोरी लाइया जी? सोटी तेरे हाथ है काका। मैंने शायद हैं अंबियां ये सच्ची दसो जानियां कित्थों जे? आओ संबे तो जी बच्चे लैके आए ने अंबियां से बेर चुन के आए ने। क्या बात है, डबल सैके वो तो जमदे रहे सोटी थी यार तेरे हाथ थे नाल दो चार दिन भी ये भी मारियां ने त्रै बारियां तां डिगियां ने। अच्छा बच्चे जी अंबियां चुन के आ रहे हैं नाल बेर भी। क्या बात है, ठीक है पैर जाओ। अब कहाँ सुबह सुबह मौसम किमें बने यही लगता है जिमें अज चंगी बारिश होनी है। हम बिल्कुल साफ हो गया, मतलब हवा तो बड़ी तेज़ चली है लेकिन अल्लाह की धुप निकल आई है बड़ी। मौसम बिल्कुल साफ हो गया। थोम बेचने वास्ते लाया है कि मेरा घर वास्ते ही आई? रेट तो की कोई है? 150 तो किलो। मंडी तो मेरा दा होंदा हो सकता 17 का किलो बेच जाए, 17 का बेचे कोई पता नहीं लगता की रेट है। मरचां आन बेचने लाइया सारिया ये मतलब साफ करनिया पौनियां नहीं। थोम विच मरचां लगी थोम ठीक है। हुण पिछे मरचां रह गई, मरचां की सफाई हो जाएगी। अच्छा सही है। माशाल्लाह चंगियां उठ के आईयां ने ते फुल लग गए ने नाल। अच्छा मिर्चां दे फुल पनीरी नाल लग गई मिर्चां।
लगियां पईयां ने इधर भी जी पनीरी आई ना पड़क लैनी आई जी खिलार के क्यारियां बना के भाई मिर्चां लग गई ने सगनी लगी है ना क्यारियां चाही लैनी आई एक एक बूटा खाइयां खड़ोतियां ने इत्थे ही फड़ लग गए ये हुण अंज राण दियां पटनियां कोई ना इत्थों असां लाइयां ने मिर्चां जा एड़ियां एड़ियां हो गई साड़ियां भी बर्फ का बी है जो ये मड़ के रख छड़िया तो इस सुका के कुटना फिर ही कुटन दे वखरा हो जाता नालों फिर दोबारा कट देन दे आम लगाओ वाह डेरियां ला दी ने बड़ बड़ के पट्ठे दो फेरे करने एक दूजा की ये बन जाएगा एक दातर नाल वड़ रहे ने पीवान तो पूरे टिका के आज पूरे सुतरा आज माल पट्टी ने खासी ना खाली ओ डक डब्बा लेना यार तू जांदा ही ना यार की होगी मल्ली ते ना खे नहीं चलांगे जो चाहिदा है ले आवांगे एक बार चंगी धुप निकलने तो बाद फिर दोबारा बदल बन गया और हवा भी बड़ी तेज चल गई है जिस टाइम बदल बनता है हवा चलती है कणकां वाली मां बेचारी दा साह सुक जाता एक बारी